बंदरों ने तबाही मचाई है, न जाने कब किसकी शामत आई है। गांव हो या शहर, हर तरफ है बंदरों का कहर। सोचो क्या होगा कल, ना रहेंगे जब पेड़ और फल। जंगलों को किया हमने कम, अब है सबकी आंखें नम। सारे जानवरों का घर हमने लूटा है, तभी तो उनका हमसे भरोसा टूटा है। हम इंसानों ने कहाँ जमीन बचाई है, शायद इसीलिए बंदरों ने भी तबाही मचाई है।